हेलो साथियों, नमस्कार। मैं सीपी सिंह। साथियों, आज मैं आपके सामने खर्राटे के विषय में बातचीत करेंगे। साथियों, खर्राटे जो हम आप किसी भी व्यक्ति को खर्राटे नींद में लेते हुए आवाज़ करते हुए सुनते हैं तो वो आवाज़ खींच करके आवाज़ देता है तो उसकी आवाज़ निकलती है। आवाज़ निकलनी यही खर्राटे का रूप है। ये एक्चुअली देखा जाए तो ये रोग की श्रेणी में ही आता है और सांस लेने में विशेष रूप से समस्या पैदा होती है। साथियों, ये हमारे जवान के मतलब जीभ होती है उसके आकार और वजन में और टॉन्सिल्स के विकृत हो जाने से ये खर्राटे पैदा हो जाती हैं। साथियों, आज ये जो हम स्मोकिंग करते हैं या जो हमारे डायबिटीज़ के पेशेंट हैं उनके लिए खाब ये खर्राटे का विशेष रूप से नुकसान होता है। इन विशेष रूप से पाए जाते हैं। साथियों, उनके लिए ज़्यादा परेशानी का विषय बनता है। साथियों, ये हम जो खर्राटे लेते हैं तो आपने देखा होगा कि कभी कभी नींद में आदमी छटपटा करके उठने लगता है। उसका कारण ये है कि हमारे शरीर में सांस लेना बंद हो गया है। उस 8-10 सेकंड के लिए जो सांस लेना बंद होता है उतनी देर में हमारे शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। अब उस कमी को पूरा करने के लिए हमें बैठना पड़ता है और फिर हम सांस लेने शुरू करते हैं और यही कमी हमारे लिए दिन में आलस पैदा करती है और नींद आने की कोशिश करती है, जिससे हमें हृदय रोग और बीपी के लिए हमें परेशानी में आ जाती है। साथियों, ये जो आपके लिए थोड़ा सा ब्रीफ डिस्क्रिप्शन जो मैंने दिया है ये आपको समझ में आया है तो मेहरबानी करके मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। आपके लिए मेरे लिए दोनों के लिए विशेष रूप से फ़ायदा होगा। मैं ज़्यादा मेहनत करूँगा और आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो बना के लाऊंगा। साथियों, अब आता है कि इसके इलाज में अगर हम एलोपैथी की तरफ जाते हैं तो सैकड़ों लाखों रुपए का इलाज इसके लिए बता देगा। टैक्सेस ज़्यादा हो गए और शरीर को ज़्यादा नुकसान, ऑपरेशन वगैरह की तरफ ले जाते हैं। ऑपरेशन के विषय में तो आप जानते ही हैं आजकल कैसा ऑपरेशन होता है। साथियों, उसके विषय में मैं ज़रा भी चर्चा करने की मैं इच्छुक नहीं। साथियों, मेरा विषय जो है अपने इस रोग को साधारण रूप से जो हम लेते हैं मतलब बड़े इजीली अवेलेबल हो जाता है उस रूप में हम इसको भयंकर रोग को, भयंकर तो नहीं कह सकते लेकिन सावधान जरूर रहना चाहिए इसके विषय में। इस रोग को सावधानी पूर्वक हम कैसे दूर करें जरा सी उसमें ये हम बातचीत करेंगे। पहले इसके लिए मशीन आती है, ऑक्सीजन मशीन, उसको अगर अफोर्ड कर सकते हैं तो वो ले लें। उसके नंबर मैं बाद में दे दूंगा। साथियों, ये जो हम सोने की तरफ जाते हैं, दवाई के विषय में बता रहे हैं। जब हम बेड पे जाते हैं, सोने जा रहे थे, सोने से पहले आप एक गिलास गुनगुने पानी में ये पेपरमेंट ऑयल, पुदीने का तेल निकलता है, तेल उसको लेकर के 3-4 बूंद उस पानी में डालें, एक गिलास पानी में, गुनगुनी पानी में। और ये खर्राटे रोकने के लिए उन्हें हमें गरारे रहें, अच्छी तरह से गरारे करें और गरारे इस तरह से करें कि वो हमारे लिए मतलब कोई इफेक्टिव हो। ये हमारे जवान और टॉन्सिल पे आज प्रभावित करेंगे और उसकी वजह से हमारे गरारे कम आएंगे। साथ ही ये एक ऐसा छोटा सा ऐसा इलाज है जो कि रेगुलर आप करते हैं तो निश्चित रूप से ये हमारे खर्राटों के लिए विशेष रूप से फायदेमंद होगा, निश्चित रूप से असर डालेगा। दूसरी बात यह है कि हम अगर दिन में थोड़ा सा पेपर ये जैतून का तेल और शहद दोनों बराबर क्वांटिटी में लेकर के एक चम्मच उसको ले सकते हैं और वो हमारे लिए बहुत फ़ायदा करेगा। साथियों, गर्म पानी में शहद मिलाकर पिएं, वो भी हमारे लिए बहुत अच्छा है। जब भी आपको मौका लगे, किसी ने अफोर्ड कर सकते हैं तो करें, बहुत ही कोई खास ऐसी बात नहीं। और दूसरी बात ये जो हरी वाली इलायची होती है, छोटी इलायची, उसका चूर्ण भी शहद के साथ में ले सकते हैं, वो भी हमारे लिए बहुत फायदेमंद करेगा। साथियों, छोटे छोटे इलाज हैं और बहुत बड़ा आपको फ़ायदा करेंगे, लाखों रुपए का आपको फ़ायदा करेंगे। इसे लें। अब मशीन का नंबर लिख लीजिए। मशीन साथियों, पहला नंबर है 09310629328। दोबारा सुन लीजिए
09310629 328। दूसरा नंबर 9822230446। रिपीट करता हूँ, 9822230446। तो ये नंबर हैं, आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं और अपने फायदे के लिए कुछ भी आपको करना पड़े तो करें। साथियों, चैनल को जरूर आप सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।